हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल टोटल फैक्ट एंड नॉलेज पर स्वागत है। कांगो जंगल की कहानी। कांगो जंगल एक बहुत ही बड़ा विशालकाय जंगल है जहां पर लाखों प्रजातियों के जानवर पाए जाते हैं और अजीबोगरीब पेड़ पौधे हैं। यहां पर एक अजगर बहुत जोरों से सो रहा है तो कहीं दूर बहुत सारे पक्षी शोर कर रहे हैं। इस जंगल में कई ऐसे जानवर हैं जो बहुत ही खतरनाक है, जैसे अजगर, एनाकोंडा, शेर, भालू और कई बहुत सारे खतरनाक जानवर पाए जाते हैं। और इसे वीडियो देखने के लिए फॉलो करो टोटल फैक्ट एंड नॉलेज को।